پونے پانچ سالوں میں، یہ 60-70 سالوں سے کچھ ہوا ہی نہیں ہے اس دیش میں۔ میں جہاز سے گورکھپور جا رہی تھی لکھنؤ سے، جہاز میں بیٹھی تھی، جہاز رکا، 70 سالوں میں انہوں نے کیا کیا؟ تو میں اٹھی، میں نے کہا بھائی صاحب مندر کی صدا نہیں، اگر 70 سالوں میں کچھ نہیں کیا ہوتا تو آج آپ اس ہوائی جہاز میں نہیں اڑتے دکھتے۔ تو یہی اصلیت ہے، اصلیت ہے کہ جو اصلی وکاس کا کاریہ ہوا ہے کانگریس کی سرکاروں نے کیا۔ اصلیت یہ ہے کہ کانگریس مٹا دیں گے، پھر کیا ہوا؟ ہمارے پردھان منتری جی خود اتنے بڑے رکشا وشیشجھ بن گئے کہ انہوں نے خود طے کر لیا کہ رافیل کا جہاز ایک ایسے ادیوگپتی دوارا بنایا جائے گا جس نے پہلے اپنی زندگی میں ایک جہاز نہیں بنوایا تھا۔ 30,000 کروڑ کا کانٹریکٹ دے دیا ان کو، دیش کے سب سے بڑے ابھینیتا بھرشٹ نکلے، راشٹرواد کی بات کی، اور یہ جو پارٹی جو راشٹرواد کی بات کرتی ہے، یہ پارٹی خود ایسا اشتہار نکالتی ہے کہ میں کانپور میں تھی، میں نے کانپور میں ایک بڑی ہارڈنگ دیکھی، ہارڈنگ میں لکھا تھا ایک بار پھر مودی سرکار، ایک بار پھر مودی سرکار، بھاجپا نے کیا OROP کا اپہار۔ سوچئے، کہہ رہے ہیں کہ جو ایکس سروس مین ہے ان کو وہ اپہار دے رہے ہیں، OROP کا اپہار دے رہے ہیں، مطلب کہ ان پر احسان کر رہے ہیں، یہی مانسکتا ہے ان کی۔ اتنے بڑے راشٹروادی ہیں کہ سوچتے ہیں کہ ایکس سروس مین کو اپنا ادھیکار دے کے، اپنا حق دے کے اپکار کر رہے ہیں، ان پہ احسان کر رہے ہیں، یہی مانسکتا ہے۔ یہ مانسکتا کہاں سے آتی ہے؟ یہ مانسکتا اہنکار سے آتی ہے، اور اہنکار اس بات سے آتی ہے کہ آپ پوری طرح سے جنتا سے آپ کا ناطا ٹوٹ گیا ہے، آپ سوچتے ہیں کہ ستا آپ کی ہے، آپ بھول گئے ہیں کہ آپ کو بنانے والی دیش کی جنتا کو آپ نے وچن دیا تھا کہ آپ اس دیش کی جنتا کے لیے کام کر کے دکھائیں گے۔ آپ نے بڑے بڑے وچن کیے تھے اس دیش کی جنتا سے کہ آپ 15 لاکھ روپے ہر جنے کے کھاتے میں ڈالیں گے۔ کہاں گئے وہ 15 لاکھ؟ کہاں گئے وہ 2 کروڑ روزگار؟ کسان کی آمدنی دگنی کرنے کی بات کی تھی، کہاں گئی وہ آمدنی؟ آج کسان ترست ہے، پریشان ہے، آتم ہتیا کے کگار پہ آ گیا ہے، 12,000 کسانوں نے آتم ہتیا کی ہے، اور ہمارے پردھان منتری مون رہے۔ ST ایکٹ کو ہٹایا گیا، ہمارے پردھان منتری مون رہے۔ دیش بھر سے ہزاروں کی تعداد میں کسان ان کے دروازے تک آئے، پیدل آئے، ہر پردیش سے آئے، ہمارے پردھان منتری مون رہے۔ اتنے بڑے راشٹروادی ہیں کہ ان کے پاس اس دیش کے جوانوں کے لیے، اس دیش کے نوجوانوں کے لیے، اس دیش کے کسانوں کے لیے اور اس دیش کے غریبوں کے لیے 5 منٹ کا سمے نہیں ہے۔ امریکہ جاتے ہیں، کس سے گلے لگتے ہیں؟ وہاں کے راشٹرپتی سے گلے لگتے ہیں۔ جاپان جاتے ہیں، ڈھول بجا کے واپس آتے ہیں۔ پاکستان جاتے ہیں، بریانی کھا کر آتے ہیں۔ چین جاتے ہیں، چین کے راشٹرپتی سے گلے ملتے ہیں۔ کب؟ ڈوکلام کے بعد۔ ایسی حرکتیں کرتے ہیں، دنیا بھر گھوم لیتے ہیں، جس دیش کا نام لیجیے وہاں پہ بھرمن کر چکے ہیں، ایک دیش نہیں چھوڑا۔ لیکن جب میں وارانسی گئی، ان کے سانسدیہ کھیتر میں گئی، جب میں وارانسی گئی اور میں نے وارانسی کی جنتا سے پوچھا کہ آپ کے بیچ آتے ہیں کہ نہیں، تو معلوم ہے کیا جواب ملا؟ کہ نہیں دیدی،
नई दीदी हमारे गांव नहीं आते, हमारे बीच नहीं आते, बड़े बड़े भाषण देने आते हैं, बड़ी बड़ी मीटिंग में आते हैं, प्रचार करने आते हैं, लेकिन अपने देशवासियों से गले लगने नहीं आते। अपने देशवासियों से एक बार नहीं पूछा कि आपकी हालात क्या है, आप किस तरह से जीवन बिता रहे हैं, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ। एक गरीब परिवार के पास नहीं गए हैं। अपने ही संसदीय क्षेत्र में 5 सालों का समय था, 5 मिनट का समय नहीं निकाला। यह है असलियत हमारे प्रधानमंत्री की और यह है असलियत भाजपा की अहंकारी सरकार की। ये सत्ता की मोह माया में है, सत्ता से घिरे हुए हैं। कुछ दिनों पहले मैंने अखबार खोला और मैंने देखा प्रधानमंत्री जी ने एक बच्चे को उठाया हुआ है और उनके गाल चूम रहे हैं। मुझे बहुत खुशी हुई। मैंने कहा मैं सब जगह जाके कहती हूँ कि प्रधानमंत्री जी जनता के बीच नहीं जाते। देखिए आज किसी के बच्चे को उठा के उनका गाल चूम लिया, मैं बहुत खुश हुई। लेकिन फिर मैंने नीचे देखा क्या पढ़ा था। नीचे मैंने पढ़ा कि अमित शाह जी के पोते थे। मैंने कहा लो जी, यहाँ मैं खुश हो रही थी। मैं खुश हो रही थी कि देश के सबसे बड़े अभिनेता ने कुछ अच्छी चीज की, देश के जनता के बीच चले गए, किसी के बच्चे को उठा के प्याज चुमा, और वो भी निकले उन्हीं के राष्ट्राध्यक्ष के पोते। तो देखिए सीधी सी बात है। आपको सच्ची राजनीति चाहिए कि झूठी राजनीति चाहिए? आपको नेता चाहिए या अभिनेता चाहिए? आप सोचिए कि आपके आज आपकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। मैं हर जगह जाती हूँ यही कहती हूँ, आप जनता हो। हम इस ट्रक में खड़े हैं, आपकी बदौलत खड़े हैं। जो भी हमको दिया आपने दिया, आपके बिना किसी नेता की हिम्मत नहीं है कि किसी यहाँ पे किसी मंच पे खड़े होकर आपको भाषण दे। जो नेता भूल जाता है कि एक लोकतंत्र में सबसे बड़ी शक्ति जनता की शक्ति है और कि वो शक्ति जनता के ही हाथों में रहनी चाहिए, उस नेता का कोई हक नहीं है सरकार चलाने का। आपकी शक्ति आपके हाथों में होनी चाहिए, किसी भी नेता के हाथों में नहीं, आपके हाथों में। आप अपना भविष्य तय करिए, अपनी शक्ति को अपने हाथों में लीजिए। आज ये वोट सिर्फ आपका अधिकार नहीं है, आपका सबसे बड़ा हथियार है। बदलाव लाइए, एक सच्ची राजनीति लाइए अपने देश में, जिनके नेता दिल से आपको चाहते हैं, जिनके नेता आपका आदर करते हैं, जो आपके बीच आते हैं सर झुका कर आते हैं, सर झुका कर आते हैं, अपनी 56 इंच की सीने को तान के नहीं आते। ऐसे नेता को चुनिए कि जब आप उनकी आलोचना करें, जब आप अपने अधिकार मांगे, जब आप डांटें, तब भी वो नेता खुश हो। एक ऐसा नेता चुनिए जो आपकी शक्ति से डरता नहीं है, आपको और मजबूत बनाना चाहता है। राहुल गांधी जी और उनके साथ जितने भी कांग्रेस के उम्मीदवार इस चुनाव में खड़े हैं, आपकी शक्ति से डरते नहीं है। वो चाहते हैं कि आपकी शक्ति बढ़े। राहुल जी की तमाम आलोचना की इन्होंने पिछले 5 सालों में, क्या क्या नहीं किया, क्या क्या नहीं कहा इनके बारे में, फिर भी राहुल जी का जवाब क्या है? संसद में उठ के उनसे गले लगाते हैं, फिर भी राहुल जी उनकी घृणा, उनकी क्रोध
आपको एक ऐसा नेता चाहिए जो एक ट्रेन की दृष्टि से इस पूरे देश का विकास चाहता है, जो आपका आदर करता है, जो आपको आगे बढ़ाना चाहता है। अपने आप को आगे बढ़ाने में उनकी कोई दिलचस्पी नहीं है। इसीलिए मैं आपसे आग्रह करती हूँ कि अपनी जिम्मेदारी को समझिए। पार्टियां आपके सामने आती हैं, चुनाव के समय नेता आते हैं, दो चार लफ्ज बोलकर कभी कभी आपको गुमराह करने की कोशिश करते हैं, कभी कभी पुरानी बातें उखाड़ते हैं। लेकिन असलियत यह है कि नेता आपके सामने आता है, उसको ये बताना चाहिए कि आपके लिए किया क्या और पांच सालों में आपके लिए करने क्या जा रहे हैं। और ये आपकी जिम्मेदारी है, आपकी जिम्मेदारी है कि आप नेता को जवाबदेह बनाएं। आपकी जिम्मेदारी है कि लोकतंत्र की जो संस्थाएं हैं उनको मजबूत बनाए रखें। आपकी जिम्मेदारी है कि अपने देश को आप सशक्त बनाएं। और ये देश सशक्त तभी होगा जब सबका इकट्ठा विकास होगा। ये देश सशक्त जभी होगा जब आप सब अपना मन बनाएंगे कि आपको एक साफ सुथरी राजनीति चाहिए और अपने विकास की राजनीति चाहिए। कांग्रेस ने इस बार अपने घोषणा पत्र में एक साल के काम के बाद अपना घोषणा पत्र निकाला है। राहुल जी ने सब नेताओं को कहा, जनता के बीच जाओ, चर्चा करो, पता करो हम जनता के लिए क्या कर सकते हैं। जनता की आवाज होनी चाहिए हमारे घोषणा पत्र में। इसीलिए हमारे घोषणा पत्र में ये लिखा है कि अगर कांग्रेस की सरकार आएगी, ये 10,000 जीएसटी की अलग अलग टैक्स है, एक मात्र एक साधारण सिंपल टैक्स में कि नौजवानों के लिए 10,00,000 ग्रामीण रोजगार बनेंगे, 24,00,000 सरकारी रोजगार जो आज खाली पड़े हैं उनको अगले साल तक भरा जाएगा। नौजवान को मजबूत बनाने के लिए अगर नौजवान अपना कारोबार शुरू करना चाहता है तो 3 सालों की कोई परमिशन परमिट की जरूरत नहीं होगी, सरकार उसका समर्थन करेगी। अगर उसके कारोबार द्वारा और रोजगार बने तो जितने रोजगार बनेंगे उतना टैक्स कम किया जाएगा। किसानों के लिए अलग बजट बनेगी ताकि किसान मजबूत बने। किसानों के लिए ये योजना बनाई है कि हर क्षेत्र में फूड पार्क होगा ताकि आपकी उपज का दाम क्षेत्र में ही मिले और उपज का उपज की जोड़ डायरेक्ट देश भर की बाजारों से आपके क्षेत्र से हो। इस तरह की तमाम घोषणाएं हमारे घोषणा पत्र में हैं। आप सब पढ़े लिखे कर मिलना चाहिए। फिल्म फेयर दे देंगे हम इनको, आपके जो उम्मीदवार हैं। मोदी सरकार तो तुम कहना सुन लो, वो सुन लो, अब की बार जब कहना कि अब की
ਪੱਕੀ ਵਾਰ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਕਹਿਣਾ ਬਸ ਕਰ ਯਾਰ مسجد کی بات ہو، پرجا بے روزگار ہے، پہلے دیوالوں کی بات ہو۔